हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। वेलकम टू माय चैनल सक्सेस जंक्शन। एक कदम सफलता की ओर। यहाँ पर रेलवे मिनिस्ट्री की तरफ से एक वीडियो जारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि कौन कौन सी वैकेंसी के एग्जाम कब कब से होने वाले हैं। जैसा कि रेलवे ने वादा किया था 15 दिसंबर से रेलवे के एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। तो जो आइसोलेटेड कैटेगरी की वैकेंसी थी उनका एग्जाम 15 तारीख से स्टार्ट होगा। उसके बाद रेलवे NTPC की बात करते हैं तो उसका एग्जाम जो है वो 28 दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा। और RRC ग्रुप डी की बात करते हैं तो उसका एग्जाम मार्च यानी मार्च लास्ट और अप्रैल के फर्स्ट वीक में स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर रेलवे के चेयरमैन ने खुद इस बात को बताया है। तो ये वीडियो अभी मैं प्ले करने वाला हूँ, आप खुद सुन लीजिए कि रेलवे के चेयरमैन ने क्या क्या बताया है। उसके बाद मैं लास्ट में आपको और डिस्क्राइब करके बता दूंगा। तो आइए चलते हैं सीधे वीडियो की ओर। We have already notified the dates for the exams for isolated and ministerial categories. That is mainly stenos and teachers. The number of vacancies are 1663 and the applications are 1.03 lakh. And the computer-based test has already been scheduled from 15th of December, which will end on 18th of December. And the next exam, non-technical popular category NTPC, where we recruit station master, guards, office clerks, commercial clerks. There the application is 1.26 crore. And that exam has also been scheduled from 28th December. In fact, we scheduled it after Christmas holiday. And this should be completed by the end of March. The agency is already in place. The arrangements have already been made. All the general managers have already been advised. And we are working on the details. This year, due to this corona situation, we are ensuring that the examination centers for the candidates are kept within their own state. And they are travel time or their traveling distance is less. But still, we are working on it and we are trying to ensure that the candidates will have to travel a very short distance. And for that short distance also, we have already started planning special trains. We will be running special trains for those candidates and we will see that all the COVID protocols are followed. And once this is completed by the end of March, immediately after this exam, in the first week of April, we will start exam for level 1, that is track maintenance, pointsman and various level 1 employees. Again, the number of applicants are 1.15 crore. That exam immediately will start after completing NTPC exam, and we will be completing this exam by June 21. So starting from 15th of December, all these 3 exams will be completed, and after that the recruitment process will be started. So thank you. तो यहाँ पर ये जानकारी दे दी गई है कि आपके एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो जो CBT 1 है आइसोलेटेड कैटेगरी का, वो 15 दिसंबर से 18 तक के बीच में है। NTPC की बात करते हैं जिसकी वैकेंसी 35,208 है, उसके लिए 1.26 करोड़ फॉर्म आए हैं। आप समझ लीजिए कि क्या यहाँ पर कंपटीशन का लेवल होने वाला है, जिसका CBT 1 28 दिसंबर 2020 से एंड ऑफ मार्च यानी कि मार्च के अंत तक होगा। उसके तुरंत बाद ही RRC ग्रुप डी का एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें कि 1,03,769 पोस्ट हैं और जो उसके लिए फॉर्म भरे गए हैं उनकी संख्या है 1,15,00,000। उसका जो CBT 1 है वो अप्रैल 2021 से जून 2021 तक के बीच चलेगा। तो ये पूरी जानकारी यहाँ पर दे दी। टोटल वैकेंसी जो है रेलवे की 1,40,640 वैकेंसी हैं और उसके लिए 2.44 करोड़ लोगों ने फॉर्म भरा है। तो देख लीजिए यहाँ पर कंपटीशन का लेवल क्या होने वाला है। बहुत हाई लेवल का कंपटीशन होगा। उसकी तैयारी आपकी कैसी है, तैयारी अगर आपको चेक करनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उसके बाद हमने जो रेलवे के लिए अलग से साइंस की प्लेलिस्ट बनाकर रखी है, GK की प्लेलिस्ट बनाकर रखी है, मैथ अलग से आपको पढ़ाया जा रहा है, मैथ की अलग से प्लेलिस्ट है। बहुत अच्छे तरीके से आपको मैथ, रीजनिंग, GK, GS पढ़ाया जाएगा। आप बस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जाकर के पूरी वीडियो देखिए एक तरफ से। आपको जो वीडियो, जब हमारी ये वीडियो खत्म होने लगी तो आपको ऊपर एक पॉपअप दिख जाएगा जहां पर आपको प्लेलिस्ट दिख जाएगी साइंस की, रेलवे स्पेशल। उसके बाद में एक और वीडियो दिख जाएगा और सब्सक्राइब का भी ऑप्शन हो जाएगा। तो कहीं पर आपको परेशान नहीं होना है, ऊपर जाकर वहाँ पर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो अपनी तैयारी अब स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि रेलवे NTPC का जो पॉपुलर कैटेगरी का एग्जाम है, जिसमें कि TC, कॉमर्शियल क्लर्क की वैकेंसी आती है, गुड्स गार्ड की वैकेंसी बहुत
बहुत अच्छी वैकेंसी होती हैं और रेलवे के लिए तो अच्छे अच्छे लोग पागल हैं। तो आप इसकी तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि फिर आपको समय नहीं मिलने वाला है। और रोज़ हम रेलवे स्पेशल जीके लेकर के आएंगे, साइंस की वीडियो लेकर के आएंगे, क्योंकि आपको पता है कि रेलवे में साइंस बहुत अच्छे लेवल की आती है और साइंस काफ़ी ज़्यादा नंबर की आती है। अगर आपने प्रीवियस ग्रुप डी का एग्जाम दिया होगा तो आपको समझ में आ गया होगा। तो हम पेपर भी सॉल्व कराएंगे एनटीपीसी के, और साथ ही साथ में रेलवे की साइंस भी हम आपके लिए लेकर के आने वाले हैं। अब आप देखिए, आपकी वीडियो की स्क्रीन पर यहाँ पर पॉपअप आने लगा होगा, वहाँ पर जाकर के प्लेलिस्ट दी होगी, वहाँ पर प्लेलिस्ट पर आप क्लिक करके पूरी वीडियो देख सकते हैं। जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।